दोस्तों महिंद्रा थार को ऑफरोडिंग का किंग कहा जाता है, जिसका क्रेज लोगों में बढ़ता ही जा रहा है। लेकिन गाइस आज हम थार, जिप्सी और ट्रैक्टर के बीच में एक बहुत खतरनाक कंपैरिजन करने वाले हैं और देखते हैं कि यहाँ पर कौन थार लवर है, इसलिए आप वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो गाइस सबसे पहले जिप्सी को भेजा जाता है, जो कि पहले तो अच्छी तरह से जाती है लेकिन आगे जाके फंस जाती है और बाहर भी नहीं निकल पाती है। उसके बाद ट्रैक्टर को भेजा जाता है, जिसके साथ ट्रॉली में काफी लोड होता है, लेकिन वो आसानी से पानी को पार करके दूसरी तरफ पहुंच जाता है। इसके बाद गाइस बारी आती है हमारी दमदार थार की। तो गाइस अगर आप भी एक थार लवर हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट में थार ओपी कमेंट कर दीजिए। गाइस जब थार को पानी के अंदर टेस्ट के लिए ले जाया जाता है तो वो बड़ी आराम से उसे पार कर लेती है।